बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल अता अलल इंसानि हीनुम मिनद्दहरि लं यकुन शैअन मज़कूरा। इन्ना खलक़नल इंसाना मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन नब्तलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा। इन्ना हदैनाहु अस्सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। फिलहाल इस वक्त जो है हम तल बाजार से बड़बई टॉप की तरफ जा रहे हैं और ये रास्ता काफी खराब है। खराब इन से यहाँ पे बर्फबारी होती है तो विंटर में कोई भी नहीं आता और इस वक्त जो है तकरीबन हजारों की तादाद में अपनी मदद आपके तहत में उन्होंने ये रास्ता खोला हुआ है और अभी भी मेहनत चल रही है। और ये हमारे पास इलाके के लोग हैं, ये देखिए सिर्फ अपनी मदद आप और बेलचे और चावल और कुछ भी नहीं। तो रिक्वेस्ट आपसे यही है, हमने तो वज़ीर आला साहब से KPK की उनसे भी रिक्वेस्ट है और जो भी इंतजामिया है वो इन लोगों की मदद करें। ये काफ़ी मुश्किलात में है इस वक्त और ये भी हमारे पाकिस्तानी भाई हैं, कोई गैर नहीं। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं और ये जितने मशरान खड़े हैं ये देखिए ये सारे हमारे जो है बुजुर्ग हैं, ये सफ़ेद दाढ़ियों में आए हुए हैं, यहाँ पे काम कर रहे हैं। बड़ी मेहनत का काम है। इंशाल्लाह मैं और वीडियोस अपलोड करके आपको बता दूंगा कि किस तरह इन्होंने मेहनत की और किस तरह काम किया। तो रिक्वेस्ट है आपसे कि इनकी मदद करें और इनके लिए जो है जितनी जल्दी हो सके जो आला मशीनरी है या वो है वो इनको मुत्तकीन फीहा अलल अराइक ला यरौना फीहा शम्सन वला ज़महरीरा वदानियतन अलैहिम ज़िलालुहा वज़ुल्लिलत क़ुतूफ़ुहा तज़लीला वयुताफ़ु अलैहिम बिआनियतिन मिन फ़िद्दतिन